सबसे पहले आप सभी को मेरा नमस्कार। और मेरी जो कविता है वो भगवान शिव जी के कष्ट पर, जब सती उनसे दूर हो गई थी और कैसे उनका दोबारा पुनर्मिलन हुआ, उस पर है। थोड़ी सी लंबी है, लेकिन मैं चाहती हूँ कि आप लोग गौर करें, वरना शिव जी बुरा मान जाएंगे। तो कविता इस प्रकार शुरू होती है। महाकाल की आह सुनकर, महाकाल की आह सुनकर कैलाश खड़ा खड़ा कांप गया। संकट भारी कोई आया था, ब्रह्मांड भी ये भाप गया। महाकाल की आह सुनकर कैलाश खड़ा खड़ा कांप गया। संकट भारी कोई आया था, ब्रह्मांड भी ये भाप गया। क्यों नीलकंठ के कंठ से स्वर वेदना का उठता है, क्यों नीलकंठ के कंठ से स्वर वेदना का उठता है। क्यों महाकाल के अश्रु से कैलाश का सीना फूटता है, क्यों महाकाल के अश्रु से कैलाश का सीना फूटता है। दशा देखिए भोले की, दशा देखिए भोले की, भूत पिशाच थे सब मौन। दशा देखिए भोले की, भूत पिशाच थे सब मौन। शिव के समक्ष सती थी बिन प्राण, शिव के समक्ष सती थी बिन प्राण। शिव को शांत करे अब कौन। वैरागी विष पीने वाले पर, वैरागी विष पीने वाले पर वियोग गिराया था। बर्फीले कैलाश में जैसे मेघ कष्ट का छाया था। क्रोध कष्ट और कुंठा से, क्रोध कष्ट और कुंठा से भोले बेचैन हुए जाते थे। अनेक भाव को गोल गोल हृदय से बस सती सती चिल्लाते थे। लोचन मूंद अपने जब, लोचन मूंद अपने जब, हे सती पुकार उठे महाकाल। तुम बिन पड़ा सांसों पर जीवन का अकाल। दृश्य देखिए कैलाश का, दृश्य देखिए कैलाश का, प्रकृति का कड़कड़ रोता था। दशा देखिए स्वयं प्रभु की, होश हवास स्वर्ग खोता था। अपमान की अग्नि में हुई थी भस्म सती, अपमान की अग्नि में हुई थी भस्म सती। अंतर्मन पर भोले का जलता था। वैरागी शिव को भी, ध्यान दीजिएगा, वैरागी शिव को भी अभाव प्रिय का खलता था। चारों ओर मरण था जैसे छाया, चारों ओर मरण था जैसे छाया। पेड़ पौधे सब क्षण भर में सूख गए, ना रस रहा किसी जीवन में। संसार से गीत संगीत सब रूठ गए। घोर चिंतन से चिंतित देवगणों के सर संकट ये आया था। छिन्न भिन्न हुए शिव के मन से, विश्व पर भय काल का छाया था। तांडव से पृथ्वी थी कांपती, तांडव से पृथ्वी थी कांपती, पर पैर न भोले के रुकते थे। घोर तबाही के भय से तीनों लोग हाथ जोड़कर झुकते थे। नियति की न जाने कैसी लीला विश्व देखने वाला था, नियति की न जाने कैसी लीला विश्व देखने वाला था। बिन शक्ति शिव को, शिव का हताश रूप, जिस शिव का नाम ही मतवाला था। शक्तिहीन शिव को देख, शक्तिहीन शिव को देख, तारकासुर उछल पड़ा। कहानी अगर आप लोगों को याद हो तो, शक्तिहीन शिव को देख तारकासुर उछल पड़ा। शिव को दुर्बल जानकर मन मूर्ख का मचल पड़ा। सत्य मगर ये याद रहे, सत्य मगर ये याद रहे, शत्रु भी तभी आते हैं। सत्य मगर ये याद रहे, शत्रु भी तभी आते हैं, जब किसी के जाने से हम स्वयं को अकेला पाते हैं। शिव शक्ति का पुनर्मिलन ब्रह्मांड ने यह ठाना था। शिव शक्ति का पुनर्मिलन ब्रह्मांड ने यह ठाना था। एकाकी भैरव का जीवन फिर गृहस्थ करवाना था। दुष्ट तारकासुर का भी अंत तभी हो सकता था, दुष्ट तारकासुर का भी अंत तभी हो सकता था। महाकाल के वर से दुष्ट केवल शिव के पुत्र हाथों ही मर सकता था। और पार्वतेश्वर के घर, अब देखिए सती पार्वती जी का रूप लेके आती हैं। और पार्वतेश्वर के घर भी स्वयं सती लौट कर आई थी। नए नाम व नए रूप में पुरानी स्मृतियां संग लाई थी। देवी ने जब शिव विवाह का दृढ़ हट था ठाना, भोले को सती के आगमन से अब था अवगत करवाना।
पार्वती के आगे सप्तऋषि के सब प्रश्न और शंका हारे थे। देवी पार्वती के आगे सप्तऋषि के सब प्रश्न और शंका हारे थे। सबने तब जाना कि सती को अब भी शिव ही प्यारे थे। शिव पार्वती के विवाह की शुभ घड़ी आखिर आई थी। संपूर्ण विश्व में कड़ में सदियों के बाद रौनक छाई थी। भोले की बारात चली, भूत पिशाच सब नाचे थे। भोले की बारात चली, भूत पिशाच सब नाचे थे। त्योहार फिर लौटे थे, ढोल मृदंग फिर बाजे थे। संसार का दुख से अब बंधन सारे टूटे थे। सूखी पड़ी पृथ्वी पर श्रृंगार रस के फूटे थे। सर्द पड़े कैलाश पर फिर वसंत लौट कर आया था। एक बार फिर संसार पर संगीत मधुर छाया था। पृथ्वी थी अब तक सूनी, जैसे अंधकार सा छाया हो। अब जो जगमगाई है मानो कविता पर अलंकार सजाया हो। स्वयं पार्वती भी उस ओर विरह प्रतिदिन सहती थी। शिव के बिन गौरी भी अब तक अधूरी सी ही रहती थी। अलौकिक था ये दृश्य मानो स्वयं प्रभु से आ मिली हो भक्ति। अनंत शब्द का अर्थ एक, केवल शिव और शक्ति। धन्यवाद।